Hello dear students, let us see some hardware components of a laptop. मेरे सामने एक लैपटॉप ओपन है, Dell Inspiron 15। तो हम इसको ब्रीफली डिस्कस करेंगे कि इसमें कौन कौन से हार्डवेयर कंपोनेंट्स हैं और कहाँ कहाँ पर अवेलेबल हैं। लेट्स सी, केसिंग का बैक पैनल, यहाँ पे आप LCD अटैच करते हैं। दिस इज नोन एज ए पैनल। ए पैनल के फ्रंट में आ जाएं तो आपको ये नजर आ रही है LCD। लेट्स सी अ क्लोज लुक एट LCD। एक एंटेना टाइप की चीज नजर आ रही है जो कि इसका ये वायरिंग कनेक्शन है, जो कि मूव करते हुए डी पैनल में लैन कार्ड पे आ जाता है या वाईफाई कार्ड पे आ जाता है। सेम टाइप का एक सेंसर एंटीना आपको इसके लेफ्ट साइड पे भी मिलेगा और दोनों का कनेक्शन आपको मिलेगा। ये स्टूडेंट्स, ये है लैपटॉप का कैमरा, कैम। तो आप मजीद डिटेल से देख सकते हैं। कैम आपके वेबकैम के तौर पर भी इस्तेमाल हो सकता है। चैटिंग के दौरान भी आप कैमरा को इस्तेमाल करते हैं। See a close look at camera. Yes students, कैमरा कनेक्टर के बाद ये आपकी LCD है। LCD को कनेक्ट करने के लिए ये कॉर्नर पर आपको डिवाइस नजर आ रही है। दिस इज नोन एज हिंजेस। आप देख रहे हैं कि ये हिंज 3 स्क्रूज से अटैच है ए पैनल के साथ, और इसका बॉटम जहां पर ये 3 स्क्रूज अटैच हैं डी पैनल के साथ। मूविंग ऑन टू द लेफ्ट, आप सिमिलर टाइप की हिंज देखेंगे जो कि यहां स्क्रीन के साथ ए पैनल में और यहां पर डी पैनल में अटैच की गई है। ये स्टूडेंट्स, इसके साथ आपको ये एक केबल नजर आ रही है। दिस केबल इज कॉल्ड द डिस्प्ले केबल और VGA केबल फॉर LCD। इसके बाद ये आप बॉटम पैनल ऑन द लैपटॉप, दिस इज कॉल्ड द डी पैनल। डी पैनल को अगर आप बैक से देखें तो इसमें आपको ये एक बैटरी कनेक्टर नजर आ रहा है। तो डियर स्टूडेंट्स, डी पैनल में आप देखेंगे यहाँ पे ये कवर अटैचमेंट की जगह है जहां पे आप अपनी हार्ड डिस्क को अटैच करते हैं। यहां से मूव करें, ये आपका लैन कार्ड, ये रैम की अटैचमेंट। बॉटम पे आपको यहाँ बैटरी का कनेक्शन नजर आ रहा है जहां के मैंने बैटरी को उतारा हुआ है अभी। ये आपकी इस लैपटॉप की बैटरी है। Let's see in detail. ये Dell 40 watt स्टैंडर्ड टाइप 14.8 बैटरी है। दिस इज द टॉप ऑन डी पैनल, जहां पे आपका मदरबोर्ड अटैच किया जाता है। आपके लैपटॉप का सबसे इंपॉर्टेंट पैनल है ये। यहां पे आपको ये CD-ROM की केब नजर आ रही है। ये मदरबोर्ड की प्लेस है और मुख्तलिफ आपके लैपटॉप की जितने भी आप पार्ट्स असेंबल करेंगे वो डी पैनल में असेंबल करेंगे। नाउ डियर स्टूडेंट्स, लेट्स सी बी पैनल। आपकी LCD का फ्रंट, दिस इज नोन एज बी पैनल, जो कि आपकी LCD को कवर करेगा। फ्रॉम बॉटम ये हिंज पर कनेक्ट होगा
फ्रॉम टॉप ये आपके कैमरास और इन डिवाइसेस को कवर करेगा। नाउ डियर स्टूडेंट्स, केसिंग का फोर्थ पैनल जो कि आप अटैच करते हैं डी पैनल पे, दिस इज नोन एज सी पैनल। डी पैनल अटैच किया जाता है। सी पैनल कीबोर्ड, माउस और इन कनेक्टर्स पर मुश्तमिल है, और जितने भी आप स्क्रूज लैपटॉप में टाइट करते हैं वो सी पैनल से करते हैं। थैंक यू वेरी मच। द मदरबोर्ड briefly, the motherboard on Dell Inspiron i5. This is motherboard. ये स्टूडेंट्स आप देख रहे हैं, ये हमारा कंप्लीट मदरबोर्ड है। ये हमारा CPU फैन है। मूविंग ऑन, ये हमारा CPU अटैच किया गया है Core i5 का। इसको आप डिसअसेंबल भी कर सकते हैं। You need a screwdriver only. Disassemble the CPU. Let's see how can we disassemble the CPU. तो हमारे पास ये सिंपल एक स्क्रू ड्राइवर है, प्लस स्क्रू ड्राइवर, जिसकी मदद से आप ये CPU की स्ट्रिप को अनस्क्रू करेंगे। Yes फ्रेंड्स, ये स्क्रू रिमूवेबल नहीं होते। आप मैग्नेट की मदद से पुल अप कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं Core i5 CPU, Dell Inspiron 15 4th जनरेशन Core i5 है। ये इसका कूलिंग सिस्टम, इसके साथ ये CPU फैन। ऑन द बैक ऑफ दिस सिस्टम आपको ये स्ट्रिप नजर आएगा, जिसके ऊपर के आपने स्क्रूज को टाइट किया हुआ था। सो डियर स्टूडेंट्स, ये लैपटॉप सपोर्ट करता है DDR3 रैम को, DDR3L रैम। यहाँ पे आप इसकी एक सॉकेट देख सकते हैं DDR3L रैम की। मूविंग ऑन टू नेक्स्ट, कुछ कैपेसिटर्स वगैरह आपको नजर आ रहे हैं। यहाँ पे ये डियर स्टूडेंट्स, आपको जो स्लॉट नजर आ रही है, ये है आपकी SATA स्लॉट, जहाँ पे आप अपनी हार्ड डिस्क को कनेक्ट कर सकते हैं। ये है आपके CPU सॉकेट की बैक साइड। ये है जी पावर सप्लाई कनेक्टर। डियर स्टूडेंट्स, इसके आगे पावर सप्लाई का बोर्ड अटैच होता है। ये आपका बोर्ड है जो कि यहां पे अटैच किया जाएगा। ये बोर्ड आपकी बैटरी की चार्जिंग के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। और this is the back side of motherboard. Now look at the top of motherboard. Let's see. Yes students, सबसे पहले आपको ये नजर आ रहे हैं आपके केसिंग के कॉर्नर पे जो आपको कनेक्टर्स नजर आ रहे हैं। Let's see them in detail. ये है जी HDMI VGA, केसिंग फैन, ये है लैन कार्ड कनेक्टर, USB कनेक्टर्स एंड ये साउंड पिन। माइक जैक मिलता है जो कि आप डी पैनल में देखेंगे। ये है सिस्टम बैटरी कनेक्टर। नेक्स्ट में आप देख रहे हैं डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे इनपुट आउटपुट BD साउंड कार्ड का कनेक्टर के लिए इस्तेमाल किया जाएगा।
यहाँ पे आप देख रहे हैं डियर स्टूडेंट्स, आपको नजर आ रहा है कीबोर्ड कनेक्टर। कीबोर्ड के अलावा इस पैनल पे आपके जो अटैचमेंट्स हैं यहाँ पे ये आपको नजर आ रही हैं। CD रोम के लिए और ये M2 कार्ड के लिए। नेक्स्ट में ये डियर स्टूडेंट्स आपको टू मोर कनेक्टर्स नजर आ रहे हैं, बिल्कुल इसी टाइप के। ये माउस के लिए एंड फैन के बिल्कुल ऊपर EDP लिखा हुआ है जहां पे। ये कनेक्टर है आपकी लैपटॉप की LCD की डिस्प्ले केबल को अटैच करने के लिए। यहाँ पे आपका DC इन कनेक्टर है। DC इन कनेक्टर पे आप चार्जिंग जैक को अटैच करते हैं। इसके साथ ही आपको पावर कनेक्टर नजर आ रहा है जो कि पावर स्विच को कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। नाउ लेट अस असेंबल दिस PC बाय पार्ट्स। इस लैपटॉप की असेंबली आप केसिंग के डी पैनल में करेंगे। आप डी पैनल को गौर से देखेंगे। डी पैनल पे आप के पास इस वक्त एक ये डिस्प्ले केबल है, दूसरा ये आपका चार्जिंग जैक आप देख सकते हैं। दिस इज कॉल्ड द चार्जिंग जैक। चार्जिंग जैक आपकी केसिंग के बिल्कुल ये कॉर्नर पे आपको नजर आएगा, यहाँ बिल्कुल हिंज के साथ। दिस इज आल्सो अ हिंज एंड लेट्स सी some of the screw points over there जहां पर के हमें स्क्रू करने की जरूरत पड़ेगी। तो ये 3 पॉइंट्स हैं, ये चौथा पॉइंट और ये 5th पॉइंट हमारे पास है। यहाँ पे स्क्रूज अटैच किए जाएंगे एंड दिस इज आल्सो द वन, यहाँ पे स्क्रू अटैच होगा। मदरबोर्ड पे मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ पे हमें ये पॉइंट्स मिलेंगे। मदरबोर्ड को केसिंग में प्लेस करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे इस मदरबोर्ड की प्रॉपर प्लेस पे इसको प्लेस करने के बाद आपके जितने स्क्रू पॉइंट्स हैं वो आपको क्लियर नजर आएंगे कि यहाँ पे स्क्रू किया जाएगा। इन केस कोई स्क्रू पॉइंट क्लियर नहीं है तो लाजमी तौर पे कोई कनेक्टर, कोई डिवाइस उसको क्लैरिफाई होने से रोक रही है। लाइक दिस, ये डेटा केबल आ गई थी रास्ते में, ये आपके पास स्क्रू पॉइंट एंड अगेन दिस इज अ स्क्रू पॉइंट व्हिच इज नॉट क्लियर ड्यू टू सम रीजन। आई थिंक को केसिंग के बैक साइड से स्क्रू अटैच किया जाएगा। तमाम उन पॉइंट्स को देखेंगे जहां पे आपने स्क्रू अटैच करना है। आफ्टर द कंप्लीट एनालिसिस ऑफ स्क्रू पॉइंट्स, मैं यहाँ पे आया एट द फ्रंट। यहाँ पे ये एक कनेक्टर है जो कि बैटरी के लिए बनाया गया है, इसको मदरबोर्ड के साथ अटैच किया जाएगा और ये अटैचमेंट करने के बाद इसको आप स्क्रू कर देंगे ताकि screw set that we have disassembled from the laptop अब हम इनको इस्तेमाल करते हुए इस लैपटॉप में दोबारा इनको असेंबल करेंगे। लेट्स सी हाउ। तो स्क्रू को आप लेंगे और आपको चाहिए स्क्रू ड्राइवर विद अ मैग्नेट।
This is a magnetized screwdriver. You've seen. इसकी मदद से आप स्क्रू को प्रॉपरली टाइट करेंगे. After tightening the screw, I'm going to take another one, and this is not the point. Here we need a screw, but first of all we have to attach something that is missing here. Here, dear students, आप देख रहे हैं, this is the M2L3. This is for CD-ROM, DVD. This is the port. इसको मदरबोर्ड पे अटैच करेंगे. First of all, ये वो पोर्शन है जो इसका मदरबोर्ड के साथ अटैच होगा, और ये वो पोर्शन है जहाँ पे आपका DVD राइटर, CD-ROM अटैच होगा. Let's see, it's a simple attachment. This is how we attach it normally. Now let's see what's the problem with it that is causing something difficulty. I think there is a wire. इस वायर को अबव होना चाहिए था. वायर को हटा दिया और इसको पुल इन कर दिया. इसे आप प्रॉपर्ली पुल इन करेंगे तो ये स्क्रू पॉइंट आपके सामने आ जाएगा. You have seen the screw point here. और यहाँ पे आपने एक स्क्रू को टाइट करना है. So taking a screw, and moving to the proper place, we are going to attach it here. ये स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं कि ये स्क्रू यहाँ के मुताबिक नहीं है. सो मैंने इसे मदरबोर्ड पे एक दूसरे स्क्रू पॉइंट पे लगा दिया, और जो यहाँ का स्क्रू है वो स्मॉल साइज स्क्रू है. This is the one we needed over here. After tightening up the screw, we need to settle this cable here. This cable has this little settlement. It goes to LAN card. And it is coming from LCD. And now let's move on to the next part. Let's see हमारे पास कहाँ पे मजीद स्क्रू लगाने की ज़रूरत है. This is the point. That is needing to be screwed, and this is the point, but it will be screwed from the back of the casing, and this is the point that contains screw. So we should attach a screw also here. Moving to that point,
near the fan. So almost मैंने इसको स्क्रू कर दिया 2 पॉइंट से यहाँ पे, this one and this one, जो कि हमारे बैटरी से कनेक्ट करेंगे हमें. So these points are important to be screwed. तो मैंने इन्हें भी स्क्रू करके टाइट कर दिया. After tightening up the screws, you can see motherboard clearly from here. Now let's see some attachments over here. This is for USB and memory card at the side of the motherboard, and this is MB connector. Just आपने इसको इसके अंदर प्लेस किया and इसको टाइट कर दिया. Now जी for LCD, this is most important connector, EDP panel, and इसकी attachment बहुत ही केयर से करनी है dear students. This is the charging jack over here, dear students. charging jack की ये केबल है जो कि यहाँ DC in में अटैच की जाएगी. प्रॉपरली अटैच करेंगे चार्जिंग जैक, इसकी केबल, और फिर इसकी केबल की सेटलमेंट करेंगे यहाँ पे प्रॉपरली. इन केस इसकी सेटलमेंट नहीं होगी तो ये चार्जिंग में इशू करेगा. एंड दिस इज योर पावर स्विच टू स्विच ऑन एंड स्विच ऑफ योर लैपटॉप, जिसका के पैनल आपका ये पैनल है. But before going to connect C panel, let's see some other details. यहाँ पे ये आप इसका स्पीकर अटैच करेंगे. This is the one speaker, और स्पीकर के साथ आपको ये स्पीकर की केबल नज़र आ रही है जिसको आप यहाँ पे अटैच करेंगे. एंड यहाँ पे आपका ये कीबोर्ड है. मैं इस मदरबोर्ड को चेक करना चाहता हूँ बिफोर इंस्टॉलिंग अदर थिंग्स, इट इज प्रॉपरली वर्किंग और नॉट. इस मकसद के लिए इसमें बैटरी कनेक्ट करूंगा. अटैचिंग द बैटरी, आई एम गोइंग टू चेक इट मैनुअली फर्स्ट बाय गिविंग shot here. इस पैनल की कनेक्टिविटी तकरीबन मदरबोर्ड अटैच हो चुका है, और यहाँ पे हमारे पास हम अटैच करेंगे ये पैनल अपना C पैनल ऑफ द केसिंग. C और D पैनल की कनेक्टिविटी यहाँ से होगी. C पैनल की प्रॉपर प्लेसमेंट के बाद हम इसके ये क्लिप्स को टाइट कर सकते हैं वन बाय वन. एंड इट विल बी सेटल डाउन है. यहाँ पे आप देख सकते हैं
फॉर द टाइम बीइंग यहाँ पे मैंने सिर्फ इसकी टाइटनिंग की है, इसको स्क्रू नहीं किया। यहाँ पे मैं अटैच करूँगा पावर बटन को। And this is the connector for mouse over here. You can see. Mouse की attachment हो चुकी है. Now we need to attach the keyboard. This is the keyboard connector, and here we have got the keyboard. This is the keyboard for this laptop. Back side of the keyboard contains the cable that is linked to motherboard. We can attach it by placing the keyboard over here, and this is the up side of the cable. You can see up. And after placement of cable, we can settle down the keyboard. This is how keyboard is settled here. Now DDR3L connector, and we have got RAM. After placing RAM, we'll push it down. ये settle हो जाएगी अपने port में. This is the Wi-Fi card. After the correct placement, it needs a screw here. Yes, we have to tighten it by a screw. Here, this is the screw point for our Wi-Fi card, and this is the hard drive. Placing the hard drive in the proper cave, we have to screw it also. Needs a screw. So I'm gonna attach the battery here. Now, after the attachment of hard disk and Wi-Fi card and RAM, we're going to place the cap over here. First of all, we have to check if there is any screw. Yes, there is a screw point here, and there is a screw point here. Both points are to be tightened or to be screwed. So we need two screws over here. One for this point, इसको टाइट करेंगे, and after that you also need a screw here, the other one for this point. And now this is the point where we need to place a screw, and this is the cap for it. And that's all for that portion. Now this is the little screw here. At this point, and also and this one. No more screws needed to be here. Okay, now we can place the battery and switch it down. Yes, it will be locked from here and here.
लॉकिंग करने के बाद जहाँ पे आप देख रहे हैं स्क्रूज़ की हमारी केसिंग में जहाँ जहाँ पे स्क्रूज़ अटैच होने हैं, तो उन तमाम पॉइंट्स पे आप स्क्रूज़ अटैच करेंगे ताकि डी पैनल और सी पैनल प्रॉपरली कनेक्ट हो। And this is the CD-ROM cave, and this is the screw point for CD-ROM. Here मैंने यहाँ पे एक DVD अटैच किया, एंड DVD के लिए स्क्रू को टाइट कर दिया। Now hinge points, most important on the casing, इन्हें ये larger screws attach की जाएंगे। So dear students, we have finished up the assembling of a laptop. Now we are going to switch it on. Here we go. You can see the display